कि हम तो अभिशापों से वरदान जुटा लेते हैं, गम से भी खुशियों के सामान जुटा लेते हैं। वो जो मनहूस हैं रो रो के वो जीते होंगे, हम तो आंसू से भी मुस्कान जुटा लेते हैं। तो आंसू से मुस्कान जुटाने की कला अगर किसी में है तो वह हिंदुस्तानियों में है। चाहे वो हिंदुस्तानी किसी भी देश के अंदर चला जाए, वो अपने चेहरे की मुस्कान हमेशा दूसरे के चेहरे पर लाने की कोशिश करता है। और आज हमारे बीच में देश भर के ऐसे रचनाकार मौजूद हैं जिनकी कविताएं आपको रंग में सराबोर भी करेंगी। हास्य के अनेक रंग होते हैं, लेकिन मैं मानता हूं कि ज़िंदगी में जो रंग है वो वास्तव में प्यार का रंग होता है, स्नेह का रंग होता है और खुशी का रंग होता है। उन्हीं रंगों को बिखेरने के लिए आज हम आपके बीच में यहाँ पर मौजूद हैं और मैं चाहूँगा कि आप मंच पर उपस्थित सभी कवियों का एक बार जोरदार तालियों से स्वागत करें। और दोस्तों, किसी कवि ने बहुत खूब कहा था, आँख से पानी बरसता है हमारे देश में, खेत पानी को तरसता है हमारे देश में, अब वजीरों, अफसरों और पागलों को छोड़कर आप बोलो कौन हंसता है हमारे देश में। तो हमारे देश के लोगों की मुस्कान, हमारे देश के लोगों की खुशी कहीं ना कहीं गुम हो गई है, लेकिन उन सारी खुशियों को लौटाने के लिए आज हम आपके बीच में यहाँ पर उपस्थित हैं। मैं चूँकि कहते हैं कि हमारे यहाँ तो वैसे भी कहा जाता है लेडीज़ फर्स्ट, अब मौका कहीं हो तो वहाँ तो लेडीज़ मुकर जाती हैं, लेकिन यहाँ मैं मुकरने नहीं दूंगा। सबसे पहले आप ही के घर से, आप ही के बीच की एक बहुत खास कवित्री सोनल जी को आमंत्रित कर रहा हूँ कि सोनल जी के लिए जोरदार तालियां बजाइए और उन्हें आमंत्रित करता हूँ। सोनल जी। और श्रद्धेय मंच को मैं नमन करती हूँ। तमाम जो उपस्थित कवि हैं उनको मैं दिल से प्रणाम करती हूँ। होली का त्यौहार है, होली पर ये कार्यक्रम है, तो सबसे पहले होली पर ही मेरी एक रचना है। पिछले होली पे मैंने ये कविता लिखी थी। बहुत कोशिश की थी छुट्टी लेने की, पर हम टीवी एंकर्स को छुट्टी नहीं मिली, लेकिन वो जो दर्द था, उस दर्द में मैंने एक कविता लिखी थी, वो मैं आपसे साझा कर रही हूँ। चुरा खुशियों के रंग, चुरा खुशियों के रंग, आज आसमां सजाए हम, आओ कि होली आज कुछ यूं मनाए हम, आओ कि होली आज कुछ यूं मनाए हम। हर तन बने राधा और मन बने कृष्णा, हर तन बने राधा और मन बने कृष्णा, आइए कि जिंदगी को वृंदावन बनाए हम, आओ कि होली आज कुछ यूं मनाए हम। माँ के बहुत फ़ोन आए कि बिटिया तुम आई नहीं होली पर, तो माँ को मेरा ये छंद समर्पित है। द्वारे पे बैठी अम्मा बाट जो हो रही होगी, द्वारे पे बैठी अम्मा बाट जो हो रही होगी, सुना है अंगना बिटिया बिना कह रही होगी, सुना है अंगना बिटिया बिना कह रही होगी। लगा के फोन अम्मा को, लगा के फोन अम्मा को, उसे यूं ही हंसाए हम, आओ कि होली आज कुछ यूं मनाए हम, आओ कि होली आज कुछ यूं मनाए हम। हम रंगों की बात कर रहे हैं क्योंकि हम रंग देख पा रहे हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें नहीं पता कि फूल बहुरंगी होते हैं, उन्हें नहीं पता कि इंद्रधनुष में 7 रंग होते हैं, उन्हें तो यही नहीं पता कि उन्होंने जो शर्ट पहनी है उसका रंग कैसा है। तो जो अंधापन है, जो लोग इस दुनिया को नहीं देख पा रहे हैं, उनके लिए मैंने खास तौर पर ये छंद लिखा है। और एक अपील, एक गुजारिश आपसे मेरी इस छंद के जरिए है। रंगों को देखते जहां को जी रहे हो तुम, रंगों को देखते जहां को जी रहे हो तुम, कतरा कतरा खुशियों को रोज सी रहे हो तुम, करके आंखें दान, करके आंखें दान किसी को ये रंग दिखाएं हम, आओ के होली आज कुछ यूं मनाए हम, आओ के होली आज कुछ यूं मनाए हम। त्योहार का दिन है, हम रंगों से खेलते हैं, लजीज व्यंजन सबके घर में बनते हैं, लेकिन अक्सर मेरी निगाह फुटपाथ पर जाती है तो उन भूखी अंतड़ियों को भी मैं बहुत करीब से महसूस करती हूँ, जो त्योहार का ही इंतज़ार करते हैं कि कोई मसीहा आए और उनको 2 निवाले खिलाकर जाए। उनके लिए मैंने लिखा है। घर घर में आज खुशियों की झड़ियाँ लगी पड़ी, घर घर में आज खुशियों की झड़ियाँ लगी पड़ी, लजीज व्यंजनों से थालियाँ सजी हुई,
लजीज व्यंजनों से थालियां सजी हुई, किसी भूखे को निवाला खिला, किसी भूखे को निवाला खिला के रंग लगाए हम। आओ के होली आज कुछ यूं मनाए हम, आओ के होली आज कुछ यूं मनाए हम। अंतिम छंद मेरा रिश्तों को समर्पित है। बहुत छोटी छोटी बात पर अक्सर कहा सुनी हो जाती है, मनमुटाव हो जाते हैं, लेकिन सालों साल हम लोग बात नहीं करते हैं। तो ये छंद मैं रिश्तों को समर्पित करती हूँ कि लड़ाई झगड़ा 100 बार हो, लेकिन इतने मनमुटाव ना हो कि आप बात ही करना बंद कर दें और सालों साल बंद कर दें। बरसों से रूठे हैं ना जाने कब मनेंगे वो, बरसों से रूठे हैं ना जाने कब मनेंगे वो, करी है खूब मिन्नतें न जाने कब सुनेंगे वो, करी है खूब मिन्नतें न जाने कब सुनेंगे वो। उठा के रंग कोशिशों के, उठा के रंग कोशिशों के वो चेहरे सजाए हम। आओ के होली आज कुछ यूं मनाए हम। हर तन बने राधा और मन बने कृष्णा, हर तन बने राधा और मन बने कृष्णा। आइए कि जिंदगी को वृंदावन बनाए हम। आओ कि होली आज कुछ यूं मनाए हम, आओ कि होली आज कुछ यूं मनाए हम। होली पर मेरी ये रचना थी। ग्राम्य जीवन को मैंने बहुत करीब से देखा है। बैलगाड़ी, चूल्हे पर रोटी पकाना, ये तमाम चीज़ें मैंने बहुत करीब से जानी हैं। मेरे पिता की लेखनी में, मेरी लेखनी में वो ग्राम्य जीवन अक्सर उभरता है। अभी पिछले ही दिनों मेरी कविता रिलीज़ हुई है। पर्यावरण विभाग ने कविता को लॉन्च किया था 5 जून पर, पर्यावरण दिवस के दिन। वो कविता मैं आपसे शेयर करती हूँ। गौरैया एक पक्षी है जो लुप्त हो चुका है। बहुत कम लोग होंगे आप लोगों में से जिन्होंने गौरैया को देखा होगा, और अब तो गौरैया विलुप्त ही हो चुकी है, तो दिखती ही नहीं है गौरैया। गौरैया के जरिए एक संदेश है कि वो ग्रामीण जीवन, वो सौहार्द, वो प्यार, वो भाईचारा एक बार फिर से लौट आए। गौरैया के जरिए एक संदेश इस कविता के जरिए मैं आपको समर्पित करती हूँ। आरी गौरैया आ मेरे गाँव आ, आरी गौरैया आ मेरे गाँव आ, फिर से कोई गीत गा आ मेरे गाँव आ। आरी गौरैया आ मेरे गाँव आ। अम्बुआ की डार पे कोयल की कुहू कुहू, अम्बुआ की डार पे कोयल की कुहू कुहू, अंगना में मोर नाचे चिड़िया की चू चू, बागों में पपीहा बोले मोरनी की पीहू हो, बाबा की बैलगाड़ी पीपल की छावला। आरी गौरैया आ मेरे गाँव आ, फिर से कोई गीत गा आ मेरे गाँव आ। सौंधी सी महक आए मटके के पानी में, मटके का पानी कहाँ पीते हैं अब। सौंधी सी महक आए मटके के पानी में, चंदा भी अंगना आए नानी की कहानी में, चंदा भी अंगना आए नानी की कहानी में, सबका ही हक होए गुड़ और धानी में, दंगल का ढोल बाजे कुश्ती के दावला। आरी गौरैया आ मेरे गाँव आ, फिर से कोई गीत गा आ मेरे गाँव आ। नदियों के पानी पे हंसों की डार हो, नदियों के पानी पे हंसों की डार हो, फागुन के रंग बरसे कोरड़ों की मार हो, पनघट पे आए गौरी, पनघट पे आए गौरी लंबी कतार हो, सावन के बदरा बरसे कागज की नावला। आरी गौरैया आ मेरे गाँव आ, फिर से कोई गीत गा आ मेरे गाँव आ। बैलों की घंटी सुबह शाम गौधुलीला, बैलों की
घंटी सुबह शाम गाओ धुलीला, मैया हो रोटी वाली बाबा को हालीला। मिट्टी के दीप जले फिर से वो दिवाली ला, रावण का दंभ टूटे अंगद का पावला। आरी गोरैया आ मेरे गाँव आ, फिर से कोई गीत गा आ मेरे गाँव आ। आरी गोरैया आ मेरे गाँव आ। अब इतनी वाहवाही मिल रही है तो एक कविता और सुना दे। ऐसी अब एक बरखा ला दे। बरखा से मेरी विनती है कि अब की बार बस बरसो तो ऐसे बरसो। ऐसी अब एक बरखा ला दे, ऐसी अब एक बरखा ला दे, धरती को फिर स्वर्ग बना दे। ऐसी अब एक बरखा ला दे, धरती को फिर स्वर्ग बना दे। नदियाँ झूमे पर्वत नाचे, हर आंगन में बरसे प्यार। झरनों की वीणा की धुन पर सावन गाए मेघ मल्हार। हो फागुन का मस्त महीना, हो फागुन का मस्त महीना, ऐसा अब एक रास रचा दे। ऐसी अब एक बरखा ला दे। महलों से उठते बादल को झोपड़ियों पर दे बरसा। गीत बजे भूखे पेटों से, ऐसी वीणा आज बजा। एक घाट पर शेर और बकरी, एक घाट पर शेर और बकरी, राम राज अब ऐसा ला दे। ऐसी अब एक बरखा ला दे। मंदिर मस्जिद और गुरुद्वारा, सब में होवे एक अजान। ईद दिवाली साथ मनाए, मिलकर गाएं राष्ट्रगान। केसर के बागों की खुशबू, केसर के बागों की खुशबू, फिर से मौला तू लौटा दे। ऐसी अब एक बरखा ला दे। अंतिम छंद। हर बूढ़े माँ बाप की एक इच्छा होती है कि उनका बेटा ऐसा हो कि उनकी उम्र भर सेवा करे, उनकी बात माने। लेकिन धीरे धीरे रिश्तों में जो दरारें आ रही हैं, जो एग्जाम्पल्स हम मीडिया वाले तो आए दिन ऐसे देखते हैं कि बेटे ने पिता का कत्ल कर दिया, बेटे ने माँ का कत्ल कर दिया। उन्हीं रिश्तों पर मेरी ये अंतिम पंक्तियाँ हैं। जीवन की जब सांझ ढले तो बूढ़ी आंखें ढूंढे प्यार। रिश्तों के दंगल में जब भी होने लगती जीत और हार। अंधे होते मात पिता को, अंधे होते मात पिता को, शर्मन सा एक पूत दिला दे। ऐसी अब एक बरखा ला दे, धरती को फिर स्वर्ग बना दे। बहुत बहुत शुक्रिया आपसे।